अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं फराशान और किचन से खुशामदीद है आपको मेरे चैनल पे। जी नाज़रीन, आज मैं बनाने जा रही हूँ अदरक का मुरब्बा। देखिए ये है मेरे पास अदरक, मैं इसे साफ़ कर क्लीन करके रखी हूँ, इसका स्किन निकाल के। और ये ज़ीरा और ये है शुगर। 3 इंग्रेडिएंट्स ही चाहिए, ठीक है। अभी मैं स्टार्ट करती हूँ प्रोसेस। सर्दियों में बहुत मुफीद है इसे, जिसे बलगम की शिकायत रहती है या सर्दी खांसी की ज़्यादा शिकायत रहती है, उसे आप दे सकते हैं डेली। ये क्या है, बार्स रहते हैं ना, तो बच्चे भी चलते फिरते खा लेंगे। ये देखिए, अभी मैं इसे पीस के बताऊंगी आपको। मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ज़ीरा भी, अभी मैं ग्राइंड करके बताती हूँ। ये देखिए, अभी मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है। अगर आपको ज़रूरत पड़ी तो थोड़ा सा पानी डालिए, ज़्यादा मत डालिए, ठीक है। थोड़ा आप डाल के पी सकते हैं। ये देखिए, अभी मैं 1 कप इसमें वाटर ऐड कर रही हूँ। ये शुगर मैं इसमें ऐड कर दूँ। शुगर अच्छी तरीके से पकना चाहिए। ये देखिए, इस तरीके से अच्छी तरीके से पकना चाहिए शुगर। जो बच्चे बहुत सताते हैं सिरप पीने के लिए, आप बच्चों को अच्छी तरीके से दे सकते हैं, क्योंकि ये बार फॉर्म में रहते हैं। बार्स, जैसे चॉकलेट बार्स, पीनट बार्स, वो फॉर्म में रहते हैं। अब ये देखिए, पक चुकी है हमारी शुगर। अभी ये इस टाइम पे मैं अदरक को ऐड करूँगी। ये खांसी के लिए, ये देखिए, अगर आपको बलगम ज़्यादा आ रहा है, मुंह धोने के बाद नहर पेट खाइए इसे। बनाने के बाद डेली सुबह नहर पेट खाना है इसे। थोड़ा सा गाढ़ा हुआ है, ये देखिए। ये देखिए, अभी हमारा मुरब्बा तैयार हो चुका है।